फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो। इंद्र मेघवाल को न्याय चाहिए, न्याय चाहिए, न्याय चाहिए। इंद्र मेघवाल को न्याय चाहिए, न्याय चाहिए, न्याय चाहिए। जय भीम, जय भीम, जय भीम, जय भीम, जय भीम, जय भीम। निकलो बाहर मकानों से, जंग लड़ो भाई। की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति एक पढ़ने वाले छात्र ने निजी सरस्वती स्कूल वहाँ घड़े से पानी पी, पानी पीने से वहाँ जो स्वर्ण शिक्षक था या संचालक जिसे कहें, वो उतना उग्र हो गया कि उस बच्चे की इतनी धुनाई पिटाई कर दी कि वो 13 अगस्त को देश आज़ाद हुए 75 वर्ष हो गए और हमारे देश के प्रधानमंत्री जी अमृत उत्सव मना रहे हैं देश में। नरेंद्र मोदी मुर्दाबाद। घड़े में जो पानी रखा था वहाँ से पानी निकाल कर पी लिया। उसे पता नहीं कि वह घड़ा स्वर्ण गुरु जी के लिए रखा गया था, लेकिन जब उस स्वर्ण गुरु जी ने, जिसका छैल सिंह नाम है, उसने जब देखा तो बिल्कुल इतना आक्रोशित हो गया। उस 8 साल के बालक को इतना पीटा कि बहुत इलाज कराने के बाद भी 13 अगस्त को उसकी मृत्यु हो गई। दुर्भाग्य की बात है कि लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री ने इतने संदेश दिए, परंतु उस गरीब बालक के प्रति, असूल बालक के प्रति एक संवेदना भी व्यक्त नहीं की। यह इस राष्ट्र के लिए बड़े दुख की बात है। और जिस मनुस्मृति को डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने जला दिया था, ऐसा लगता है कि वो मनुस्मृति फिर इस भारत में सर उठा रही है। लेकिन अम्बेडकर अनुयायी यहाँ पर इस जय स्तंभ चौक राजनाथ गांव में ये प्रण लेते हैं कि जब जब मनुस्मृति सिर उठाएगी तब तक हम मनुस्मृति को जिंदा जलाते हैं।